ऐसे थोड़ी बोलते हैं। धीरे धीरे ठीक है। रुक बे बाहर है तो धीरे धीरे चल।
क्या सोच रहे हैं? स्टाम्प नहीं डाले, स्टाम्प नहीं डाले साला चूतिया काल जो हमारा आईडी तोड़ के हम खोजते ही तो 10 का जरा हमारा आईडी ढुकी ढुकी दिखाई रहा हाँ तो उड़ा देखें कि ना फायदा है हम जाने इंस्टाग्राम पे नहीं करेंगे भी अच्छा दिन यार